पेन है ना प्रेस करें तो उठवे पेन आराम में निकाल दिया सांस लेगा छोड़ छोड़ो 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 रेस्पिरेशन प्रॉब्लम नहीं हो क्या मोटा का नहीं मुझे पता चलता आगे से पानी का ज्यादा सर यो पनि जे गली कति खैला से कुछ साला सीजनल ओ शेकर कमी ठीक है खोलो पेट को सब सोलर बैक करो ओके